إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ کے سامنے جو عنوان دیا گیا ہے وہ اللہ رسول کی سچی محبت اور اس کے تقاضے. پہلی چیز معلوم ہونا چاہیے کہ محبت کے دو تین اقسام الگ الگ ہوتے ہیں. ایک محبت سے مراد پہلا مفہوم جو آپ کو اور ہم کو لینا ہے کہ کوئی چیز سے دلچسپی یا رغبت، اور محبت جب کسی دنیا کے امور کے اندر اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے تو انسان اس سے بھی محبت رکھتا ہے، کیونکہ اہمیت کے بنا پہ. اور کچھ ایسے محبت ہوتی ہے جو انسان اپنی خواہش اور ڈیزائرز جو نفس کے اندر ہے، اور اس میں بھی حلال اور حرام دو الگ الگ نوعیت کے ہوتے ہیں. اور محبت سے ہمارا مراد یہاں پر یہ ہے جو چیز انسان کے دل پہ چھا جاتی ہے اور وہ اس کے لیے نصب العین اور اس کی سب سے بڑی اہمیت اور توجہ اور اس کا ہمیشہ فکر اور خیال، اور وہ محبت کو ٹھیس اور تکلیف اور کمی پیشی ہونے نہیں دیتا ہے. وہ محبت میں جس میں کوئی نفرت اور بغض اور دوری نہیں، وہ محبت جو اطاعت پہ تہہ دل سے آپ کو آمد کرتی ہے، وہ محبت جس میں دو تین امور اور بھی جڑ کر آتے ہیں جو صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے لائق و زیبا ہوتی ہے. زندگی میں انسان کسی شخص سے محبت کرتا ہے، انسان اپنی بیوی بچوں سے ماں باپ سے محبت کرنا یہ موجود ہے، مگر وہی بیوی بچوں سے کبھی خود ماں باپ سے جھگڑا کر کے نفرت بھی کرنا شروع کر دیتا ہے. کچھ چیزوں سے نااتفاقی اور اطاعت سے نافرمانی کر دیتا ہے. تو یہ امور اس طریقے سے ہوتے ہیں، مگر ایک چیز جو اہم ہے کہ وہ محبت جس کے اندر کوئی نفرت اور کوئی برائی اور کوئی بغض نہیں آتا ہے، وہ محبت مطلق صرف اللہ کے لیے ہوتی ہے. اور اسی طریقے سے ایک چیز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ محبت کے ساتھ خوف بھی آتا ہے. آپ تعجب کریں گے یہ دو چیزیں کیسا جم سکتے ہیں. میں کسی شخص سے ڈرتا ہوں تو اس سے محبت کیسا کروں گا، اور اگر کسی شخص سے محبت کرتا ہوں تو اس سے کیسے ڈروں گا. یہ دو صفتیں دونوں ایک دوسرے کا اپوزٹ میننگ دیتا ہے، مگر اس کے اندر ایک چیز عجیب و غریب آپ غور کریں گے دیکھیں گے کہ زندگی میں انسان اگر کوئی اس سے غلط کام ہو جائے یا کوئی جرم ہو جائے یا کوئی ڈاؤٹ ہو کر اس کا، یعنی کہ اس طریقے سے اس کو وانٹیڈ میں ڈالا جائے غلط فہمی سے کیوں نہ رہے، تو وہ آدمی اس سزا سے، اس پولیس سے، اس جگہ سے، اس دشمنوں سے
दूर फरार होकर छुपना और गायब हो जाना पसंद करता है। क्यों? खौफ इस हद तक उसको पहुंचा दिया कि ख़तरा महसूस कर रहा है अपनी जान पर, तो वही लोग से फरार होकर दूर भाग जाता है। मगर जब आप देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आपको खौफ और डर होता है ना, तो आप अल्लाह ही के तरफ लौट कर तौबा कर लेते हैं, उससे दूर नहीं भागते बल्कि उसी के तरफ लौट कर। तो ये आपकी मोहब्बत का तगाज़ा ये कहता है कि वो रब इतना बड़ा करम वाला है कि इसकी मोहब्बत की सच्चाई जब गहराई दिल में आ जाती है उस रब की, तो इंसान सारे इबादात में मज़ा और लुत्फ अलग अंदाज से लेता है। मगर जब मोहब्बत नहीं, सिर्फ़ एक फॉर्मेलिटी अदा करते हैं, आते हैं नमाज में ठहरते हैं, रुकू करके कमर झुकाते हैं, माथा पेशानी ज़मीन पर लगाते हैं और घुटने टिकाते हैं, तो ये जिस्म की हरकत हो रही है। मेरा सवाल ये है कि आपका दिल झुका है उस वक्त? क्या दिल ठिकाने उस वक्त झुककर अल्लाह की बरगाह में दिल झुका, या दिल अकड़ के अपने आप को बहुत बड़ा वो दिखा रहा है? क्यों ये दिल नहीं झुका अल्लाह के सामने, जबकि घुटने पेशानी कमर सब झुककर टूटकर सामने आ रही? इस दिल को क्यों नहीं झुकाया आप? क्या ये दिल अल्लाह का बंदा नहीं है? क्या इसको अल्लाह की मोहब्बत लगाव नहीं हो रही है? तो ये मोहब्बत को पैदा करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मोहब्बत की इबादत एक बहुत बड़ा अहम मनसब और कोशिश रहती है मोमिन के पास, कि ईमान हमेशा ये दो चीज़ों पे कायम है, अल्लाह से उम्मीद रखना और अल्लाह से खौफ रखना। मोहब्बत और खौफ, खौफ और उम्मीद, ये दो चीज़ें, और उम्मीद इंसान की लगाव और मोहब्बत से होती है। आप सोच सकते हैं कि दुनिया के अंदर हमेशा माँ बाप अपने बच्चों को बचपन से उठो बच्चे नमाज़ पढ़ो, बहुत अच्छी बात है, नमाज की तरफ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आपको हमको हुक्म दिए हैं कि बच्चों को वसीयत करो, 7 साल की उम्र होते ही नमाज की तरफ तवज्जो और तरगीब दिलाओ, और जब 10 साल के होते हो नमाज नहीं पढ़ते तो उस पर मारने की भी इजाज़त दी गई। तो यहाँ पर माँ बाप हमेशा बच्चों को जब तरबियत देते हैं तो एक ही रुख दिखाते हैं कि अल्लाह से डरो, नहीं तो तुमको जहन्नुम में सांप भी छुआएंगे। हालांकि बहुत सी चीज़ें इस तरीके से खौफ और डर, खबर में वो हो जाएगा ये हो जाएगा, हम इनकार नहीं करते हैं कि ये अच्छी बात है बच्चों को नमाज के लिए तरगीब दो, मगर बच्चों को दिल में अल्लाह से मोहब्बत भी जुड़ा हो ना, वो खुद तड़प के खुद आ जाए, ना कि आपके डर से, आपकी डांट से, आपके बोलने से। उसके अंदर वो जस्तजू तड़प कब पैदा होती है जानते हैं? जब कोई चीज़ की अहमियत और उसकी मोहब्बत। इसलिए ज़िंदगी में अक्सर लोग, उनसे पूछो कि आप लोग क्या अल्लाह रसूल से मोहब्बत करते हैं, हर मोमिन कहता है हाँ, और उसके बगैर की मोहब्बत ईमान वाले हो ही नहीं सकते। अल्लाह रसूल की मोहब्बत के बगैर कोई ईमान वाला हो ही नहीं सकता। मगर मामला यहाँ पर यह है कि अल्लाह रसूल की मोहब्बत के दावेदार बोलने वाले बहुत हैं। अब हम सबूत मांग रहे हैं सच्चाई का, क्योंकि सच्चाई जुड़ी हुई है किस चीज़ से? अल्लाह ताला फरमाए قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, अगर तुम सच्चे हैं अपने दावे में तो अपना सबूत पेश कीजिए। दावेदार तो बहुत से लोग हैं, अल्लाह रसूल की मोहब्बत के करने वाले दावा बहुत से लोग हैं। सबूत देने के लिए मैं आपको दो मिसाल देता हूँ, उससे थोड़ा सा माना करीब हो जाता है। फ़र्ज़ कीजिए आप किसी जगह पर किसी शख्स से अनभन नाइतफाक़ी, वो जहालत गाली गलौज करने लगा, आपकी बेइज्जती करने लगा, आप उसको जवाब देने लगे, उसने यही दरमियान बातों के दरमियान में आपकी माँ बाप की गाली और माँ बाप की गुस्ताखी, माँ बाप की तौहीन, या आपकी बीवी की, आपकी जौजा है उसका नाम लेकर उसकी बुराई कर रहा है सबके सामने और इस तरीके से, तो आप क्योंकि दिल में आपकी मोहब्बत है अपने माँ बाप से, अपनी बीवी बच्चों से, तो मामला यहाँ तक हो जाता है हड्डी तोड़ने की भी, पुलिस नाके तक भी जा सकती है, दवाखानों तक भी जा सकती है। मामला कहाँ तक पहुँच जाता है? ये क्या है? यह आपके दिल में सच्ची मोहब्बत है और आपकी गैरतमंदी अंदाज सबूत दे रही है कि आपकी मोहब्बत है। हमारा सवाल यहाँ पर यह है, हम और आप कहते हैं अल्लाह रसूल से मोहब्बत है, तो हमारी गैरतमंदी सबूत कहाँ दे रही है? ये चीज़ को ढूंढना ज़रूरी है।
आप देखते हैं माशरे के अंदर कितने लोग अल्लाह की वहदानियत के अंदर शिर्क करते हैं। और शिर्क का मतलब क्या है? शिर्क का मतलब खुले अंदाज में अगर कहा जाए कि अल्लाह ताला की गुस्ताखी और तौहीन, इस अल्फाज डायरेक्ट नहीं आते हैं मगर इनडायरेक्ट वही अल्फाज आ जाते हैं कि अल्लाह ताला नहीं दिया औलाद तो फलान बाबा की दरगाह से जाकर उनकी मज़ार पे मन्नत कर दो, उन्होंने दे देते औलाद। अल्लाह ताला जन्नत में नहीं दाखिल किया तो फलान वली के दामन से घुस जाते। अल्लाह ताला ये चीज़ नहीं दिया तो उन्होंने दे देते। तो क्या मतलब हुआ कि आपका काम अल्लाह से डायरेक्ट नहीं बन सक रहा तो कोई सब एजेंट है आपका काम उनसे करा ले सकते? क्या मतलब हुआ एग्जैक्टली? इसका मतलब यह है नऊज़ु बिल्लाह कि अल्लाह ताला हमारे लिए नाचीज बेकार हो चुके क्योंकि काम दूसरों से हो रहा। तो ये शिर्क जो आम हो चुका है और हमारे आपके आँखों के सामने है। और इस तरीके से नसारा का कौल क्या है? वकालू इत्तखदर रहमान वलदा। नसारा लोग कहते हैं कि रहमान ने औलाद को जना दिया, पैदा कर रहा है। वकालत यहूदु उज़ैर इब्न अल्लाह। यहूदियों ने कहते हैं कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है जो उनके तरफ से पैदा किए गया, जना गया। और वकालत नसारा अलमसीह इब्न अल्लाह। क्रिश्चियन लोग कहते हैं अल्लाह के बेटे ईसा इब्न मरियम है। हमको आपको सुनने में कुछ फ़र्क नहीं दिख रहा ज़्यादा क्योंकि ये हम आम जानते हैं और सुनते हैं और देखते हैं और है भी। तो बोलने का मकसद अब ये आयत को थोड़ा गौर करके उसके बाद अपन पॉइंट की बात को जाएंगे। सूरह मरियम में अल्लाह ताला फरमाए وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا। और ये लोग कहते हैं रहमान ने औलाद को जना दिया, पैदा किया। इस तरीके से तखलीक नहीं, खालिक नहीं, जैसा इंसान को जानवर को औलाद पैदा होते वैसा, ये सिफत से अल्लाह को पेश करते हैं। तो अल्लाह ताला जवाब क्या दे रहे हैं? لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ। तुम लोग इतनी बड़ी बात अल्लाह पर कहते हैं, इस बात से आसमान फट पड़ेगी। وتخر الارض وتنشق الارض وتخر الجبال هدا। और ऐसी बात से जमीन चीर पड़ के धसा देंगी ऐसे बोलने वालों को। وتخر الجبال هدا। पहाड़े अपनी ऊंचाई से टूट पड़ के गिर पड़ेगी। أن دعوا للرحمن ولدا। सिर्फ इस बात पे जमीन आसमान पहाड़ों को गवारा नहीं हो रहा है, वो लोग गिर टूट पड़ रहे हैं और आप और हम तौहीद का नारा लेकर हमारे दिलों में जरी भी तब्दील नहीं। तो फिर क्या हुआ? यही जुमला सही हो रहा है क्या कि सिर्फ हम अल्लाह रसूल की मोहब्बत के दावेदार हैं? हमको गाली दिया गया, हमारे माँ बाप को, हमारी बीवी बच्चों को, हमारे अजीज़ों को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, अल्लाह को जितना देना है दे लो, ये कौन सी मोहब्बत है? ज़रा सच्चाई कहाँ है इसमें? थोड़ा तलाश करना पड़ेगा क्योंकि मोहब्बत भी एक इबादत है और उस मोहब्बत की गड़बड़ी में शिर्क भी हो सकता है। जो आपके सामने ईशा की नमाज में पहली रकात में जो आयत आई क्या है? وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ। और अल्लाह के बराबर में कई लोग ऐसे चीज़ों को, ऐसे लोगों को, ऐसे उमूर को अल्लाह की बराबरी में, निद निद यानी उसके बराबर का, उसके मुकाबले का, उसके टक्कर का, ऐसे चीज़ों से मोहब्बत में, अल्लाह की बड़ाई में, मोहब्बत में उनको शरीक बनाते हैं। اتخذوا من دون الله اندادا। انداد ये जमा है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया या रसूलल्लाह अय्यु الذنب اعظم, अल्लाह के नबी सबसे बड़ा बुरा गुना कौन सा है? قال ان تجعل لله ندا وقد خلقك। कि तू अल्लाह की बड़ाई में किसी और को बड़ा समझे जबकि अल्लाह ने अकेला तुझको बनाया। तो ये निद एक है, यहां तो अंदादा है। कई चीजों की मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत से ज्यादा वो लोग का ताल्लुक उसमें चला जाता है। अल्लाह ताला फरमाए वल्लज़ीना आमनू अशद्द हुब्बन लिल्लाह। जो ईमान लाए उनकी मोहब्बत अल्लाह से ज्यादा शदीद होती है, बढ़ के होती है। ये सारे चीज़ों को नीचे कर देते हैं। क्यों? क्योंकि मोहब्बत भी एक इबादत होती है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि एक मुहिद कलमे शहादत तौहीद करता है
और ज़ाहरी तौर से अल्लाह के सिवा गैर माबूदात की मदद नहीं लेता है, शिर्क नहीं करता है अल्फाज में, आमाल में, मगर दिल में वो चीज़ मौजूद है, तो फिर इससे भी बचना ज़रूरी है। क्योंकि अल्लाह ताला यहाँ ही आयत में फरमाए, तख़दु मिन दूनिल्लाहि अंदादन, अल्लाह के शरीक बनाए उनके दिलों में मोहब्बत के तगाज़े से। तो ये बहुत बड़ा मामला है, अकीदे को धक्का लग रहा है। तो ये शिर्क से बचने के लिए हम अपने अंदर एक सच्ची मोहब्बत को पैदा करना ज़रूरी है। जैसा कि ये मोहब्बत का अमल जो दिल में पैदा करना है, इसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत मजदूरी की ज़रूरत नहीं, मशक्क़त की ज़रूरत नहीं, ये बहुत आसान काम है। मगर जिसको अल्लाह तौफीक देता है वो गौर फिक्र करके अपना मुहासबा, अपने दिल का जायज़ा लेता है। क्यों? क्योंकि मामला ऐसा है कि अल्लाह ताला दिल के मामलात और अमाल से मामले और फैसले जुड़ाता है। जैसा कि आपके सामने आपको मालूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि तुम्हारे से पिछले उम्मतों में एक शख्स कोई बुराई, कोई गुनाह नहीं छोड़ा, हर किस्म के गुनाहों में हद पार कर चुका था, और इतने गुनाहें और बुराइयां किया है कि वो मौत के करीब जब आया, अपने बेटों को इकट्ठा किया और कहा, देखो अगर मैं मर जाऊँ, इंतकाल हो जाए मेरा, तो मेरी लाश को जला कर राख करना, फिर उस राख को लेकर पहाड़ों पे, हवाओं में, नदियों में, समंदरों में बहाना। क्यों? लइन क़दर अल्लाहु अलैय लयुअद्दिबन्नी अज़ाबन ला युअद्दिबुहु अहद मिन खल्क़िह, अल्लाह की कसम अगर अल्लाह मुझको इकट्ठा करके सामने ठहराया ना, तो मुझे ऐसी सज़ा और ऐसी अजाब में डालेगा जो किसी बंदे को अजाब उतना नहीं मिल सकता जितना मुझे मिलेगा। इससे क्या तयक्कुन हो रहा है कि वो गुनाह में कितना हद पार कर चुका है, वो खुद इकरार कर रहा है और यकीन है उसको, और अल्लाह सुब्हान व तआला कुन फयकुन से उसको सामने हाजिर कर दिए और कहे, या अब्दी मा हमलक अला मा सनअत, अरे मेरे बंदे, ये चीज़ के तरफ तू क्यों अपने अमल को ऐसा इख्तियार किया, बच्चों को ये रुख दिया? قال مخافتك يا رب, अल्लाह तेरा डर, उस वजह से मैं सिर्फ इतने बातें बोलकर ऐसी वसीयत किया था। तो अल्लाह सुब्हान व तआला उसकी मगफरत कर दी। क्यों? दिल में एक सच्चा अमल था, उसका नाम है सच्चा डर। तो ये आदमी कोसी ने की किया, ये तो गुनाहों में हद पार कर चुका, मगर दिल का एक सच्चा अमल है जो उसको बख्श दिया। आज हमारे दिलों में सच्ची मोहब्बत अगर पैदा नहीं होती, तो याद रखे ये पहला नुकसान अपना ही होता है, और शायद शिर्क में भी थोड़ा बहुत मुलव्वस हो जाएंगे। क्योंकि इंसान ज़िंदगी में जिस चीज़ की मोहब्बत उसके दिल में छाई हुई होती है, उसी काम में ज़्यादा मसरूफ़ हो जाता है, उसी चीज़ में ज़्यादा टाइम गुजारता है। और अगर देखेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं, ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से कोई शख्स ईमान वाला पूरा नहीं हो सकता है, हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन नफ्सिही وولده ووالده والناس اجمعين او كما قال عليه الصلاه والسلام। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस में इरशाद फरमाए कि तुम में से कोई शख्स पूरे ईमान वाला, पूरी तरह ईमान वाला नहीं हो सकता है जब तक कि उसकी नफ्स से, उसके माँ बाप से, उसके बच्चों से और सारी दुनिया वालों से मुझको सबसे ज़्यादा चाहता और पसंद करता, मोहब्बत मुझसे रखता है। तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, जिसके बारे में आपको मालूम है, वो वहीं ठहरे थे और एक दिल की सच्चाई सामने पेश करे और ये कहे, या रसूल अल्लाह लअंत अहब्बु الناس الى قلبي الا من نفسي। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हजरत उमर फारूक कहते हैं, अल्लाह के नबी, अल्लाह की कसम, पूरी दुनिया के लोगों से ज़्यादा आप ही मेरे दिल के चहीते हैं और आपको ही पसंद करता हूँ, आप ही से मोहब्बत रखता हूँ सिवाय अपने नफ्स से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, ला या उमर, नहीं उमर, ईमान नहीं हुआ पूरा। उसी वक्त, उसी लम्हे में हज़रत उमर फिर से पलटा के कहते हैं, या रसूलल्लाह लअंत अहब्बु नासि इलैया हत्ता मिन नफ्सी, अब आप मेरे अजीज़ और मेरे चहीते और मोहब्बत आपसे ही सबसे ज़्यादा हो चुकी, हत्ता के मेरी अपनी नफ्स से। क्या मामला था? मामला ये दिल के अंदर के अमाल और उमूर होते हैं, ये अल्लाह जानता है, आप जानते हैं आपके ताल्लुक से। इसलिए हज़रत उमर एक सच्चाई पेश करे और उस सच्चाई को फौरी बेहतरी के तरफ अमल को ले लिए। दिल का अमल था, कोई बाहर देखने वाला है क्या? मगर
क्योंकि वो ईमान का तगाजा था, तो हज़रत उमर फिल फौर अपनी मोहब्बत को और अपनी नफ्स को नीचे रखे और अल्लाह रसूल की मोहब्बत को आगे पेश करे। अब देख सकते हैं कि ये मोहब्बत के लिए चंद उमूर की ज़रूरत है और ये चीज़ पैदा होना जहन में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इबादत की शक्ल हमारे सोसाइटी के अंदर आप देखते हैं कि बचपन से माँ बाप नमाजी है तो बच्चे को नमाजी बनाने के लिए उसको डराते हैं, बहुत चीज़ों से खौफ ज़दा करते हैं। बेशक मैं कहता हूँ खौफ डराना एक हिस्सा है, मगर पूरा वो हिस्से को तरजीह देना सही नहीं। मोहब्बत के हिस्से, उम्मीद के हिस्से को भी लाइए, क्योंकि ईमान ये दो चीज़ों पर है, डर और उम्मीद, मोहब्बत। अब मोहब्बत डालने के लिए तीन चीज़ें आप जहन में रखो, और ये कुछ अकली तलील से भी, लॉजिकली भी उसको समझा सकते हैं और बता सकते हैं बच्चों को जो थोड़ा सा नमाज से दूरी, या बड़ों को गफलत होती है, या जो लोग नमाज को एक फॉर्मेलिटी के तौर पर, इबादत के तौर पर नहीं, आदत के तौर पर हो गई, तो उनको भी वो इस्लाह करना ज़रूरी है। कि आप सोचिए, दो तीन मिसालें मैं देता हूँ, इससे माना बहुत करीब हो जाता है इंशाल्लाह। आप सोचिए, आपके मोबाइल में बैलेंस नहीं है, फ़ोन कर सकते हैं, और अगर आप बिल पे करते हैं और महीने की बिल कंपनी वालों ने भेजा, आप अदा नहीं करे, कंपनी वाले क्या करेंगे, मोबाइल के लाइन को सर्विस कट कर देंगे। घर की लाइट की बिल आई या दुकान की लाइट की बिल आई आपकी, आपने एक दो महीने पेंडिंग कर दिया, डिपार्टमेंट वाले क्या करेंगे, सर्विस कट कर देंगे। इस तरीके से ये सर्विस कट करने वाले कोई दूसरे हैसियत से नहीं, वो भी आपके और हमारे जैसे ही इंसान है ना। उनके अंदर कभी ये हमदर्दी, ये कभी फिक्र, या कभी ये मुरुवत आई कि वो लोग कहे नहीं भाई, इनके घर में जो लोग लाइट की बिल नहीं भर सके, इनका कमाने वाला आदमी का इंतकाल हो गया, इसलिए घर को एक 6 महीने तक करंट फ्री देंगे जब तक के हालात ठीक हो जाए। कभी सुने कोई कंपनी डिपार्टमेंट ऐसा किया? कभी कोई कंपनी फ़ोन की लाइन में आपको बोलती है चलो आपको 1 महीने तक और छूट दे देंगे? यही इंसान जो इंसान से उम्मीद और उसका रवादार और उसके पीछे उसको खुश करने के लिए भागते रहता है, वही इंसान बेमुरुवत से आके फौरन सर्विस कट करके आपको सर्विस से महरूम कर देता है। अब आप ताज्जुब करेंगे, आप और हम कितने मर्तबा यही आँखों से कई हराम चीज़ें देखें, यही ज़बान से कई मर्तबा झूठ, कभी गीबत, कभी गाली गलौज, कभी कितने चीज़ें निकले ज़बान से, बेहिसाब। और यही कानों से कई हराम चीज़ें, गीबतें, गाने, बेहयाई, बहुत चीज़ें सुने भी होंगे, और कभी कभार अपने यही हाथों से कुछ गुनाहें और अल्लाह की नाफरमानी में भी इस्तेमाल हुए हैं, और वही कदमों से कुछ गलत सलत जगहों पर भी, जो जायज़ नहीं हराम जगहें हैं, वहाँ तक भी पहुँच गए। सवाल आपसे ये है, क्या अल्लाह ताला आपकी गुनाह करने के असबाब जो हुए हैं, अल्लाह सुब्हान ताला आपको आज तक भी ना तो अंधा बनाया, ना तो गूंगा बनाया, ना तो लंगड़ा बनाया, ना तो भैरा बनाया, सर्विस आपकी कट नहीं करा, बल्कि आपकी रोज़ी रोटी जो रिज़क आ रहा उसको भी नहीं रोका, आपको इतनी मोहलत और छूट दे रहा है, उसका करम है कि कह रहा है अरे मेरे बंदे, तू कितना भी गंदा हो, तू मेरा ही बंदा है, तेरे हाथ पैर आँख नाक सर्विस सही सलामत रखता हूँ, ताकि तुझसे ये उम्मीद रखता हूँ कि तू एक दिन हक की दावत को कान से सुन ले, फिर वही आँखों से तू सही रास्ते को, सिरात मुस्तकीम को तलाश करके, वही कदमों से जो बुराई में गए सही रास्ते पर पलट के आ जाए। और ये मोहलत कब तक? मरे मौत तक, मरने से पहले तक आपको ये मोहलत दी गई। क्या कोई दुनिया वालों की मुरुवत में ऐसा है? ये सर्विस इतनी और खाना पीना उसकी ताकत और क़ुव्वत लेते हैं और उसके नाफरमानी में इस्तेमाल करते हैं, फिर भी सितरपोश करता है, आपके गुनाहों से ढाप के रखता है आप पर, और फिर जब रुजू करके अल्लाह से तौबा करते हैं, वही गुनाहों को नेकी में बदल कर देता है। ये रब की मोहब्बत एक दूसरे अंदाज से आप देख लीजिए, कि लोग समझते हैं, क्योंकि थोड़ा सा कासिर नज़र बच्चों को जब तालीम दी जाती है, पढ़ो नमाज, फलान करो, डरो जहन्नुम में जाएंगे, वो चीज़ अच्छी है, मगर वो चीज़ के साथ साथ ये मोहब्बत भी बिठाना ज़रूरी है। क्योंकि आप देख सकते हैं कि परेड ग्राउंड में एक ही ऑफिसर
हजारों को एक पैर पे चलाता, सिर्फ लेफ्ट राइट गन अप गन डाउन पीछे आगे, हर कोई उसकी आवाज के ऊपर चलते हैं, एक एक नक्शा एक एक आवाज पे। सवाल ये है, वो लोग सबके सब इताद गुजारी नक्शे कदम है, क्या वो लोग दिल से चाहते हैं इस ऑफिसर को? इताद तो हो रही है मगर मोहब्बत होती है क्या? बोलते एक्सीडेंट हुआ तो अच्छा ही चाचा, परेड नहीं होती, आज आराम कर ले सकते। हमेशा आप देख सकते हैं कि बच्चों के अंदर अल्लाह की मोहब्बत पैदा करो, और आपके अंदर भी ये जहन ऐसा ओपन होना चाहिए कि ये वो रब नहीं है जैसा दुनिया वाले आपकी बुराई आपकी खामी आपकी नुक्ताचीनी आपकी ऐब को तलाश करके आपको सबके सामने बेइज्जत करना, बदनाम करना, आपकी गीबत करना, आपकी बुराई पेश करना। ये मामला ऐसा नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में फरमाते हैं, मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, अल्लाह ताला को तुमको अजाब में डालने से क्या मिलने वाला है, अगरचे तुम शुक्र गुजार जिंदगी जी ले तो क्या जाता। फिर दूसरी चीज आप देखो कि ये रब का करम कितना बड़ा एहसान है कि आप एक नेकी करो उसको कई गुने ज्यादा कर देता है, एक गुना करो एक ही लिख देता है, उससे तौबा करो नेकी में बदल के दे देता है, आपके लिए पांच वक्त की नमाज मुकर्रर किया 50 नमाजों का अजर दे रहा है, कुरान का एक हर्फ पढ़ो एक को 10 से शुरू कर रहा है नेकियां देना, एक दिन का रोजा रहो आरफा का गुज़िश्ता साल आइंदा साल के गुनाहों का कफारा, एक शब कदर की रात को जाग लो हजार महीने की इबादत से अफजल। क्या इतना बड़ा करम? और बहुत से ऐसे छोटे छोटे अमाल जिक्र ऐसे दे दिया है फ्री में ले लो, और इतनी आसानी से, और इतना बड़ा करम है, फिर उस रब के बारे में ऐसी बदगुमानी क्यों करते हैं और इस रब के बारे में ऐसा सोच क्यों रखते हैं? अल्लाह सुब्हान व तआला बंदों पर रहम फरमाना और पसंद करता है कि वो लोग को जहन्नुम से बचाकर अपनी रहमत में ले ले, मगर ये बंदा खुद से अपनी वो चीज़ को नहीं पसंद कर रहा है जो रब उसके लिए पसंद कर रहा है। अल्लाह की पसंद अपनी पसंद तो बनाओ। अब आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह ताला क्या पसंद करता है। एक चीज़ है अल्लाह ताला पसंद करता है, आप लोग भी उसको पसंद करना चाहिए। अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाए, वल्लाहु युरीदु अन यतूब अलैकुम, अल्लाह चाहता है तुम्हारे तौबा को कबूल करके माफ़ कर दे, मगर अफसोस कि तौबा करने वाला तौबा लेके आ रहा ही नहीं। कितना दुख है, कितना अफसोस है। वल्लाहु युरीदु अन यतूब अलैकुम, अल्लाह चाहता है कि तुम्हारे तौबा को कबूल कर दे। वयुरीदु अल्लज़ीन यत्तबिउन अश्शहवात, और जो ख्वाहिशात के अंधे पड़े हैं वो लोग क्या चाहते हैं? वो लोग आपसे ये चाहते हैं, अन तमीलु मैलन अज़ीमा, कि तुम दूसरे रुख को उस तरफ टेढ़े रास्ते पे भटक के वहां पर बहकते हुए चला जाए और राह रास्ते हट जाए। मामला ऐसा नहीं है कि ज़िंदगी में आप एक और एक तीसरी मिसाल ले लीजिए, इससे भी बहुत माना करीब होता है, अल्लाह की मोहब्बत दिल में आ जाती है। मिसाल देता हूँ, एक शख्स अपनी दुकान पे किराना शॉप लगाकर रोज़ कारोबार करता है और उसी कारोबार से अपने बीवी बच्चे घर के अखराजात निकलते हैं। उस आदमी को एक्सीडेंट हुआ, उठने चलने के काबिल नहीं, डॉक्टर बोल दिए बेड रेस्ट, एक साल तक आपकी हड्डी कमर की जुड़े तक आपको टाइम लगता है। ये आदमी किसी पे भरोसा नहीं कर सकता है क्योंकि पहले भी बच्चे काम करे मगर दुकान को लुटा दिए, बेकार हो गई, तो अब दुकान बंद है और खर्चे तो रुकते नहीं, किराया स्कूल खाना पीना ये तो चलते ही रहता है। तो इस शख्स अज़ीज़ के दोस्त अहबाब आए, मिजाज पुरसी पूछे, हर कोई आया निकला। इन लोगों में एक वैसा शख्स आया इनके दोस्त के साथ जो इनका ज़्यादा उससे ताल्लुक़ नहीं था, मगर इसने जब मुलाकात करके आखिरी आदमी निकल रहा था तो जेब में हाथ डालकर एक लिफाफा निकाला और बोला, भाई साहब ये 3 लाख है, आप रख लो, जब भी आपके हालात अच्छे हुए अदा करो, नहीं तो परवाह नहीं है, ये रख लो। 2-3 लाख जो भी दिया है और निकल गया। ज़िंदगी भर आप इस आदमी के एहसान को याद करते हैं कि बुरे वक्त में कैसा साथ दिया, और वो शख्स कभी भी आपसे मुलाकात करेगा आप उसको बहुत इज्जत एहतराम से मुलाकात करेंगे और ज़िंदगी भर उसके ये एहसान को नहीं भूलेंगे। और कहीं पर भी आपको सुनने में आया उसको बुखार हुआ, एक्सीडेंट हुआ, फलान हुआ, आपके दिल से खुद दुआ निकलती है, अल्लाह ऐसे नेक लोगों को तू बचा के महफूज कर दे।
मामला सिर्फ एक वक्त एक मदद हमदर्दी और आपके दुख को एहसास करते हुए मदद फरमाया तो ज़िंदगी भर उसका एहसान नहीं भूल सकते हैं। सवाल ये है, जो लाखों करोड़ों का एहसान आप पर उतारा है, उसकी सारी नेमतें और सारी चीज़ें आप लोग बिना मांगे अल्लाह ताला तुम लोग को इस्लाम दिया और बिना मांगे तुमको मुहिद बनाया, तो क्या तुम लोग जन्नत और तौबा मांगेंगे तो क्या अल्लाह ताला तुमको महरूम करेंगे? क्या इसे रब से नहीं जुड़ सकते सही दिल से? क्या इस रब की मुलाकात के लिए तड़प से नहीं आ सकते? यही तो फ़र्क हो गया है कि हमारे दिल की जस्तजू और तड़प इबादत में जो मज़ा लेना है वो मोहब्बत के कारण सबब से आती है, तो आपका आना भी किसी देर नहीं लगती। ताबेईन के ज़माने में या उसके बाद के एक शख्स मारूफ थे माशाल्लाह से, कि उनको मुद्दत 40 साल से ज़्यादा वो अज़ान सुनते हैं तो मस्जिद के अंदर से ही सुने, तो लोग को बहुत बड़ा यानी कैसा दिखा, 40 साल से 5 वक्त की अज़ान मस्जिद में सुना है बाहर से नहीं। तो उनके बेटे और दूसरे लोग आकर पूछते हैं, वल्लाह ये तो बहुत बड़ी अल्लाह वालों को देन है, ये आप कैसा ये ज़िंदगी भर इसकी पाबंदी इस हद तक माशाल्लाह से मजबूती से कर सके? तो बेचारे बोले, देखो बेटा, अज़ान गाफिलों को याद दिलाने के लिए है, मैं अल्लाह से गाफिल नहीं होना चाहता। अज़ान किसको याद दिलाना है? गाफिलों को। और मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत है तो महबूब की मुलाकात के लिए वक्त से पहले पहुंचना नहीं चाहिए क्या? दुनिया की आशिकी मोहब्बतें करने वाले वो लोग तो वक्त से पहले क्या मोबाइलों के हज़ारों रुपए उड़ जाते, घंटों भर उनका फ़ोन चल चलता, नमाज़ा किधर की, माँ बाप किधर की, उनके काम काज किधर की, ये मोहब्बत का जुनून जो होता है उसका तगाजा कहाँ तक पहुँचाया देखिए। और अल्लाह रसूल की मोहब्बत की सच्चाई हम उसका सबूत दे नहीं सकते हैं तो फिर हम कई की मोहब्बत का दावा करते हैं? मोहब्बत कब आती है? जब आपके अंदर गैरतमंदी का जज्बा पैदा करके आपके अंदर जस्तजू आती है, अल्लाह ये ज़मीन पर जो शिर्क तुझको गुस्ताखी गाली करते हैं मुझे दिल को ख़राब बहुत बुरा लग रहा है, मुझे नींद चैन नहीं आ रही, क्या करूं ये लोग की हिदायत के लिए, वल्लाही रास्ते में चलते फिरते हमको दुख होता है कि अल्लाह अगर ये लोग को इस्लाम की दावत हम सही नहीं पहुँचाए, अल्लाह हमको गुनाह मत दे, हमको सज़ा में मत ले, ये फिक्र तड़प कब होती? जब ये मोहब्बत आपके दिल में मौजूद होती, जिम्मेदारी का एहसास आपके अंदर बेदार होता है कि आपकी गैरतमंदी कहती है कि जो लोग अल्लाह से अंधे हो चुके हैं, अल्लाह को गाली गुस्ताखी और शरीक बनाते हैं, इनको अगर तौहीद की दावत आप और हम पहुंचाते तो शायद ये ज़मीन पे अल्लाह की गुस्ताखी नहीं होती। मगर इस गुस्ताखी की सबब आपकी हमारी कोताही, बुजदिली, कंजूसी, बखालत और गैर जिम्मेदाराना रवैया। इसलिए हम क्यों बोलते हैं कि दिल के अंदर एक सच्ची मोहब्बत पैदा करो। आप सहाबा किराम का ज़िंदगी की सीरत आप देखे होंगे, वो लोग जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़िंदगी गुजारे, वो लोग के अंदर क्या तरबियत दी है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जज्बा बिठाया गया उनके अंदर जानते हैं? वो लोग वही मकसद रखे हैं कि ज़िंदगी में जियेंगे तो बड़ी चीज़ के लिए जियेंगे जिसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीते थे और जिस चीज़ को अपना ज़िंदगी का फ़िक्र और नस्बुल ऐन रखे थे, वह है दावत इल्लाह, अल्लाह की वहदानियत को कायम करना। अल्लाह ने आपको और हमको पैदा किया ताकि हम और आप सब मिलकर अल्लाह की बड़ाई करें। अगर आप और हम अपनी खुद की खुशामद बड़ाई में मसरूफ रहेंगे तो अल्लाह की बड़ाई कब होगी? सहाबा किराम यही चीज सीख कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत करें, मदीना को अपना वतन बनाए, घरदार बनाए, उसमें उनके बीवी बच्चे सब जने रहते थे। मगर आपको मालूम होना चाहिए कि 85% 85% सहाबा के कब्र मदीना में नहीं। वो लोग ये जिम्मेदारी को जहाँ तक पहुँचाना है, सारी ज़मीन अल्लाह की है, तौहीद जहाँ तक पहुँचा सका, मैं जान है मेरे में उसको वहाँ तक पहुँचाऊँगा जिधर भी इंतकाल हुआ, अल्लाह की ज़मीन। आपको मालूम होना चाहिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से जब मदीना को हिजरत करके आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में सहाबा किराम को अजियत, मारपीट, तकलीफ़ होती थी। मदीना में आने के बाद क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको ये कहकर फरागत कर दिए, ये कहते हुए कि देखो भाई यहाँ पे कोई मारपीट, अजियत, तकलीफ नहीं, अपना वतन आ गया, चलो सिर्फ मस्जिदें मदरसे बनाएंगे, दावत ख़त्म। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से मदीना से सारे ज़मीन के बड़े बड़े हुक्मरान उस ज़माने में थे, उनके तरफ पैगाम देकर भेजा है अल्लाह की वहदानियत को मानो, अल्लाह ताला ने मुझे भेजा है रसूल बनाकर, अल्लाह की अज़मत बढ़ाई, पूरों को एक एक महीना सफ़र करता है उनका सहाबी ये पैगाम देने के वास्ते, और कई सहाबी इसमें शहीद भी हुए।
फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से जाकर मदीना से जाकर मक्का का फतह करते हैं, खैबर का फतह करते हैं, तबूक की तरफ जाते हैं, ताइफ का फतह करते हैं। दावत आलमियत की चीज़ है, ये महसूर नहीं है कि हमारे और आपके हद तक कर लिए और बाकी की फिक्र हमको परवाह नहीं। नहीं, अल्लाह को गाली देना हमारे दिल को तकलीफ पहुँचने की मोहब्बत कहाँ है, ये सबूत आपके और हमारे अंदर पैदा होना ज़रूरी है। और ये सच्चाई को अगर पैदा नहीं करेंगे तो क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला क्या फरमाए, यौम ला यनफ़ऊ मालुन वला बनून, जिस दिन ना कोई माल ना कोई औलाद काम आते हैं, कौन काम आता है, इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, सही सलामत दिल, अल्लाह रसूल की मोहब्बत गालिब होती है उसमें। फिर इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि ये दीन की मोहब्बत और एजाज सहाबा किराम और ताबईन किराम और जिसके जस्तजू दुआत जो ये चीज़ को लेकर ज़मीन पे चले थे, ये लोग इस बात की तड़प और मेहनत और मशक्क़त करे, क्योंकि ये राहत कारी का रास्ता है, ये रास्ता खाली है, कोई भी नहीं चलते इसमें ज़्यादा लोग, मगर यही रास्ते से अल्लाह ने गिने चुने पैगंबरों को यही रास्ते से लेकर भेजा है। जब अल्लाह ताला आपको तौफीक देता कि आप इस रास्ते पे चलेंगे तो आखिरी में मुलाकात उन्हीं से होंगी जो ये मिशन को लेकर चले थे। तो ऐसों की मुलाकात गैदरिंग करना, यही चीज़ के लिए आप और हम हर नमाज में दुआ करते हैं, एहदिना सिरातल, कौन सा सिरात है, सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, जिसके ऊपर अल्लाह तेरा इनाम हुआ, इनाम किसके ऊपर हुआ, उलाइकल लदीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबीयीन, वो लोग के ऊपर अल्लाह का इनाम हुआ पैगंबरों पर, वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा والصالحين, ये चार कैटेगरी पर अल्लाह का इनाम हुआ, पैगंबर, नबीन, सद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन, यही वहसुन उलाइक रफीका, इनकी रफाकत दार, इनकी साथ दार जिसको मिलती है उनके लिए बेहतरीन ठिकाना और मुकाम मिल जाता है। वक्त मैं आधे घंटे का बोलने वाला था मगर आप लोग की मोहब्बत में ज़्यादा ही बोल दिया मैं, मगर पहला सुधार और इस्लाह अपनी नफ्स की खुसूरवारी, जो गुनेगार नफ्स आपके सामने बैठी है अपनी इस्लाह के लिए ही बातें हैं ये, फिर अपने भाइयों को शायद ये चंद कलिमात मोहब्बत के अंदर कुछ तब्दीली पैदा करे और कुछ गुनाहों को सुधारे, कुछ दिलों की बिगाड़ और ख़राबी को ठीक करे, क्योंकि दुनिया के अंदर अगर पेशेंट एक्सीडेंट होता या कुछ भी होता, सर्दी ज़ुकाम कमर का दर्द ये दर्द वो दर्द बाद में भी देख लेंगे कभी भी देखेंगे, मगर दिल का आर्जी तौर पर दिल का अटैक हुआ ना, इसमें कंप्रोमाइज़ नहीं, फौरी भागते। हम भी बोल रहे हैं जब दिल के अंदर ईमान और मोहब्बत अल्लाह रसूल की चले गई तो फिर इससे बड़ी ख़राबी और क्या हो सकती है, इसको इमरजेंसी में पहले इस्लाह करना ज़रूरी है। लिहाजा बहुत अफसोस और दुख की बात होती है कि ज़िंदगी में मुसीबत परेशानियाँ बहुत सी चीज़ों में आते हैं और उस मुसीबतों में भी अल्लाह ताला मौत को भी एक मुसीबत का नाम रखा है, हत्ता इज़ा असाबतकुम मुसीबतुल मौत, जब तुमको मौत की मुसीबत आती। और हमारी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा लोग परेशान होते हैं यही मुसीबत से, मौत से, उससे बढ़ के है क्या, है नहीं है, नको बोलो, ज़िंदगी में मौत से बढ़ के और एक एक मुसीबत है, जानते क्या, कि आप और हम जिंदा रहे मगर आपके और हमारा दिल ईमान से मुर्दा रहे, अल्लाह रसूल की मोहब्बत से मुर्दा रहे, ये एहतियात करना ज़रूरी है। और आखिरी दावत के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, अना वकाफिलुल यतीम फिल जन्नति कहतैन, मैं और यतीम की किफालत करने वाला जन्नत में हम इस तरह रहेंगे। अब आप बोलेंगे यतीम का क्या ताल्लुक़ है ये बयान से, हमारे पास एक चीज़ है जो एक यतीम की किफालत की ज़रूरत हो रही है और ये यतीम के माँ बाप दोनों भी ज़िंदा है, ऐसा नहीं कि माँ बाप मर गए। तो आप बोलेंगे फिर मौल साहब ये यतीम कैसा हुआ, यतीम या तो माँ बाप में से दोनों भी एक का इंतकाल या दोनों का इंतकाल हुआ वहाँ से यतीम होता है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि हमारी दीन इस्लाम और तौहीद, हम और आप जिंदा है मगर वो तौहीद की दावत मुर्दा जी रही है और उसकी किफालत की ज़रूरत है। आप लोग और हम अगर इसके लिए नहीं करेंगे तो फिर मत सोचो कि यहूद व नसारा गैर मुस्लिम मुशरिकीन आके आपकी दावत की नुसरत करने वाले हैं। आप किस काम के हैं, इस्लाम को इस्तेमाल करें, जन्नत को पहुंचने की ख्वाहिश और अरमान अच्छी बनाएं, मगर इस्लाम की खिदमत का वक्त आया तो आप पीछे क्यों हैं, क्या सिर्फ ठेका लेकर इस्लाम का नाम
और बचपन से कहते हैं हम मुसलमान हैं, मुसलमान की उम्मत है, हम बाप दादा मुसलमान है, हमारा फ़ख्र है। अरे भाई आप बचपन से बहुत बोलते आए इस्लाम का ठेका लेकर फ़ख्र करते हैं, ज़रा तो बताइए ऐसा दिन आएगा कि इस्लाम आपसे फ़ख्र करे, बोले कि देखो ऐसा मुसलमान होता है, इस्लाम को एज़ाज़ और नुसरत करता है, अल्लाह रसूल की मोहब्बत उसके दिल में इतनी सच्ची है, कब इस्लाम आपसे फ़ख्र करेंगे बताइए। आपके ऐसे कारनामा जो दुनिया में आप अपने आप को खुश करके दुनिया की खुशामता लेते हैं, काश वही मरतबत अल्लाह के नज़दीक अपना मुकाम बनाइए। इसलिए दुनिया की ये झूठे रैंकों से और झूठी दिखावे से अल्लाह महफूज करे, हमको ईमान की सच्चाई और मोहब्बत सच्ची होना चाहिए उसके सबूत के साथ, और ये सबूत किसी और को नहीं अपने खुद को, कम से कम अल्लाह के पास कुछ तो पेश करने के लिए बहाना तो होंगे ना। तो दावेदार बहुत होते हैं, वक्त का तगाजा है कि ये दावत को सही तरीके से अमल में ले और अपनी मोहब्बत की सच्चाई को आगे लेकर बढ़ाएं। अल्लाह रसूल की एक एक सुन्नत से मोहब्बत लगाओ, खुद ब खुद दिल में पाबंदी आ जाती है। नमाजों को जो लोग एक एक्टिविटी या होमवर्क या थकान या सुस्ती मन आया तो करेंगे, नहीं, ये मोहब्बत आ जाए तो तड़प के आता है, अल्लाह तेरे तो इतने लाख एहसान है। एक आदमी 2 लाख 3 लाख दिया तो उसके एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूलते, और अल्लाह के इतने एहसानात हैं लाखों करम से, और उसके एहसानात तो भूल कर एहसान फरामोशी कैसा करते हैं। लिहाजा हमारे अंदर ये सच्ची मोहब्बत पैदा होना ज़रूरी है, और मोहब्बत का तगाजा अल्लाह ताला फरमाए قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني, कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत से, अगरचे तुम सच अल्लाह से मोहब्बत करते हैं तो उसका तगाजा और पहचान क्या है कि तुम मेरी इत्तिबा करेंगे या कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ खाने पीने रहने की और नमाज रोज़ा हज इबादत ज़कात के बारे में सिर्फ सिखाए, या ज़िंदगी का मकसद भी सिखाया और ज़िंदगी का मिशन भी सिखाया और ज़िंदगी की मेहनत मशक्क़त करे, तो क्या ऐसा हो सकता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमको मोहब्बत है मगर नबी के कारनामों से हमको मोहब्बत फेवरेट लिस्ट नहीं है हमारी, वो लिस्ट अलग है, हमारी लिस्ट अलग है, ये कैसा हो सकता है। मैचिंग होना, टैली होना ज़रूरी है यहाँ पे, और ये टैली नहीं हो रहा है अकाउंट जरा भी यहाँ से ना वहाँ से। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा ज़िंदगी का अल्लाह ताला सूरह यूसुफ में बता चुके हैं, قل هذه سبيلي يدعو الى الله على بصيره, कह दीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मेरा रास्ता है, लोग को अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ इल्म की रोशनी में, मैं अकेला नहीं, انا ومن اتبعني, मैं और जो मेरी इत्तबा करेंगे इस रास्ते पे, وسبحان الله وما انا من المشركين, हमारा मिशन का मेन मैनिफेस्ट ये है कि हम अल्लाह की जात को पाक मानते हैं और शिर्क करने वालों में से नहीं हो सकते और शिर को मिटाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कहने से ज़्यादा करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह ताला हमारे दिलों में सच्ची मोहब्बत अल्लाह की और रसूल की और उसके अंदर जो कमी पेशियां हो गए थे अल्लाह हमको तौबा नसीब फरमा दे। अक्लमंद ईमान वाला वही होता है जो दुनिया का पीछा छोड़ दे इससे पहले कि दुनिया उसको छोड़ दे ठुकराते हुए। अक्लमंद समझदार ईमान वाला वही होता है जो अपने कब्र के साजो सामान को तैयार कर ले उस कब्र में उतरने से पहले। अक्लमंद समझदार ईमान वाला वही होता है जो अपने रब को खुश और राज़ी कर ले उस रब की मुलाकात से पहले। सुभानकल्लाहुम्मा हम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।